Good morning, students. Yesterday in this chapter, Democracy and Diversity, I have discussed with you story of Mexico Olympic 1968 here. And this chapter deals with the social differences and divisions. Social differences, log socially different kaise hote hain? And division, ye differences aage jaakar country ko kaise divide kar deti hain? Theek hai? Jaise for example, humne India mein padha hai. Before 1947, differences in different religious communities that led to division of our country into two parts. So similarly, in many countries, when the communities and the people, they are different. So at that time, many riots, revolts or movements, these occur. And one example we have taken from USA, that is the story of Mexico Olympic 1968 and 200 meter race in the medal ceremony. When three athletes, they were given medal. At that time, their political symbol, jo unka symbol tha, unhone apni body movement ko kis tarah se present kiya. So that was the main highlight of the issue of at that time, because they symbolized black poverty and they wanted, their main motive was to draw international attention towards their country's black racial discrimination. And similarly, this civil rights movement in 1968 that reached to its height at that time, and many people, they supported these black ideas, black rights should be given. And now each and everything is fine, because now this racial discrimination and apartheid policy of South Africa has been abolished. Aapko yaad hoga that first US president, black president, first US black president. Who was the first US black president? Yes, name that. Who was first US black president? And that is the, you can say, victory of abolishing the black poverty. That is a, you can say, victory of civil rights movement in USA also. Who was the first black president of America? Who will give the answer? Yes, so that is itself a victory in of civil rights movement. And even black power movement also, that racial discrimination between black and white has been abolished. First black president, who was the first black president of, I'm not talking about South Africa, I'm talking about America, USA. Any idea? Yes, any idea? बिडेन से पहले ट्रम्प थे. ट्रम्प से पहले कौन से प्रेसिडेंट यूएसए के प्रेसिडेंट कौन थे ट्रम्प से पहले? यस, भूमिका. हाँ जी, कीप ए माइक ऑन. हाँ जी, कीप ए माइक ऑन. बिफोर ट्रम्प हु वाज़ द प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए? मैम, बराक ओबामा. वेरी गुड, बराक ओबामा. नो, ही वाज़ मैम बराक ओबामा वाज ब्लैक प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए. वो यूएसए के कौन थे? फर्स्ट ब्लैक प्रेसिडेंट. ठीक है, तो दैट इज आल्सो विक्ट्री ऑफ सिविल राइट मूवमेंट कि अब वहां पे रेशियल डिस्क्रिमिनेशन खत्म हो चुका है. ठीक है, तो लेकिन हम उस टाइम की बात करें जिस टाइम पीरियड में ऐसा था, रेशियल डिस्क्रिमिनेशन था. ठीक है, और यूएसए में ही नहीं बल्कि बहुत सी कंट्रीज में उस टाइम पीरियड में रेशियल डिस्क्रिमिनेशन था. और जिन कंट्रीज में रेशियल डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, फॉर एग्जाम्पल अगर अपनी कंट्री की बात करें, तो हमारी कंट्री में भी डिफरेंसेस थे कास्ट सिस्टम, है ना. तो डिफरेंसेस हर कंट्री में होते हैं. कई कंट्रीज में ये राइट्स बन जाते हैं, कंट्रीज डिवाइड हो जाती हैं, लेकिन कई कंट्रीज में इन डिफरेंसेस को सॉल्व कर लिया जाता है. क्लियर? तो सबसे पहले हमने मैक्सिको ओलंपिक की स्टोरी पढ़ी, तो दैट इज अ एग्जांपल कि कैसे सोशल डिफरेंसेस आते हैं. फिर हम अब पढ़ेंगे इन सोशल डिफरेंसेस के कॉजेज या रीजंस क्या होते हैं, वन एंड द सेम थिंग. ओरिजिन या फॉर्म्स, कितने तरह के सोशल डिफरेंसेस हो सकते हैं किसी कंट्री में और उस क्यों होते हैं. रीजन या ओरिजिन या फॉर्म्स कुछ भी आप बता सकते हो. ठीक है, तो सबसे पहले हमने बताना है सोशल डिफरेंस बेस्ड ऑन बर्थ. सोशल डिफरेंस बेस्ड ऑन बर्थ. किसी भी पर्सन का बर्थ उसका डिफरेंस डिसाइड कर देता है.
ठीक है, यानी कि जब किसी बच्चे का बर्थ होता है, जिस फैमिली में उसका बर्थ होता है, तो बर्थ के बेसिस के ऊपर ही उसका जो सोशल डिफरेंस है वो अपने आप डिसाइड हो जाता है, मेल फीमेल, ठीक है, बॉय है या गर्ल है तो ऑटोमेटिकली डिफरेंस आ जाएगा, है ना। कई सोसाइटीज में अभी भी गर्ल का जो बर्थ होता है उसको प्रॉपरली वेलकम नहीं किया जा जाता, है ना। बर्थ के बेसिस कलर, कलर जो है, ठीक है, कई जो है वाइट एंड ब्लैक, तो ये अपने आप डिफरेंस है। अगर किसी पर्सन का जो बर्थ है वो जो है वो निग्रो कम्युनिटी में हुआ है, या किसी पर्सन का बर्थ जो है वो वाइट कम्युनिटी में हुआ है, तो दैट इज अ सोशल डिफरेंस, वो ऑटोमेटिकली एक सोशल डिफरेंस अपने आप ही बन जाता है। और धीरे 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 बर्थ के बेसिस के ऊपर ही आपके डिफरेंसेस सोसाइटी में तैयार हो जाते हैं, ठीक है। ये डिफरेंसेस कॉम्प्लेक्शन के बेसिस के ऊपर भी हो सकता है, बर्थ के बेसिस के ऊपर भी हो सकता है, डिसेबिलिटी के बेसिस के ऊपर भी हो सकता है। कोई पर्सन अगर उसका बर्थ हुआ है तो वो मेंटली डिसेबल है, फिजिकली चैलेंज है, तो वो भी डिफरेंस है, वो ऑटोमेटिकली सोसाइटी से डिफरेंस हो जाएगा। पर्सन अगर ब्लाइंड है या उसकी कोई भी अगर उसको मेंटल कोई डिसऑर्डर है, तो वो ऑटोमेटिकली बर्थ के बेसिस के ऊपर ही उसका सोशल डिफरेंस बन जाता है, और लोग धीरे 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 उसको अपनी सोसाइटी से अलग फील करवाते हैं, ठीक है। बहुत सी एबिलिटीज़, बहुत सी डिसेबिलिटीज़, कोई पर्सन अगर टॉल है, ठीक है, किसी की हाइट शॉर्ट है, ठीक है, बहुत अगर शॉर्ट है या बहुत टॉल है, तो सोसाइटी जो है ऐसे डिफरेंसेस जो हैं उन लोगों को डिफरेंट फील करवाते हैं। तो ये भी एक रीज़न है कि बर्थ के बेसिस के ऊपर कुछ ऐसे हमारी बॉडी में या हमारी कम्युनिटी में या हमारे कुछ आसपास का एनवायरनमेंट है जो हमें सोसाइटी से डिफरेंट बना देता है और उसको हम रोक नहीं पाते, है ना। देन सेकेंड इज डिफरेंसेस बेस्ड ऑन चॉइस। ये तो है बर्थ, लेकिन कुछ डिफरेंस हम अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग बना लेते हैं। चॉइस, चॉइस का मतलब क्या है कि सपोज हम जिस सोसाइटी में रहते हैं, हम उस सोसाइटी में हमें लगता है कि हमें यहाँ पे डिस्क्रिमिनेट किया जा रहा है, तो कुछ लोग क्या करते हैं, वो चॉइस यानी कि वो चेंज कर लेते हैं। सपोज कई लोग अपना रिलीजन चेंज कर लेते हैं, कई लोग क्या करते हैं कंट्री चेंज कर लेते हैं, कई लोग अपना एरिया चेंज कर लेते हैं, सोशल डिफरेंसेस बेस्ड ऑन चॉइस, ठीक है। तो जहाँ पर आप रहते हो, ठीक है, अगर आपको लगता है कि यहाँ पे आपका आपके साथ डिस्क्रिमिनेशन किया जा रहा है, तो कई बार क्या होता है कुछ लोग वहाँ से चेंज करके किसी और कंट्री में चले जाते हैं, रिलीजन चेंज कर लेते हैं, कुछ लोग अपना रिलीजन चेंज कर लेते हैं। चॉइस, चॉइस का मतलब क्या होता है कि वो चूज कर सकते हैं, और इस तरह से ही वो सोशल डिफरेंट हो जाते हैं। सपोज कोई पर्सन विलेज एरिया में रह रहा है, ठीक है, वो कोई और रिलीजन कन्वर्ट कर लेता है, क्रिश्चियन बन जाता है, तो वो ऑटोमेटिकली उस सोसाइटी से डिफरेंट हो जाएगा, लोग उसको डिफरेंट मानेंगे क्योंकि उसने क्या किया, रिलीजन चेंज कर ली। तो ये जो है ये बर्थ के अकॉर्डिंग नहीं है, ये चॉइस के अकॉर्डिंग होता है कि कुछ लोग जो हैं वो सोशली डिफरेंट हो जाते हैं, सोसाइटी से डिफरेंट हो जाते हैं, क्योंकि वो कुछ ऐसा करते हैं जो बाकी लोग नहीं करते। शायद वो अगर किसी ने रिलीजन चेंज कर लिया तो वो अपने आप को डिफरेंट, जो सोसाइटी उसको डिफरेंट मानेगी कि इस पर्सन ने अपना रिलीजन चेंज किया एडवांटेज लेने के लिए या व्हाटएवर जो भी, ठीक है। तो ह्यूमन चॉइस के बेसिस के ऊपर भी कुछ डिफरेंसेस आ जाते हैं सोसाइटी में। देन बेस्ड ऑन डिफरेंसेस बेस्ड ऑन ऑक्यूपेशन। ये वैदिक एज या हमारी इंडियन एंशियंट सोसाइटी में ऑक्यूपेशन के बेसिस के ऊपर डिफरेंसेस उस टाइम पीरियड में बहुत माने जाते थे, क्योंकि उस टाइम पीरियड में हमारी कंट्री में कास्ट हायरार्की होती थी, हायर कास्ट लोअर कास्ट के बीच में डिफरेंस होता था। सबसे टॉप मोस्ट जो पोजीशन होती थी वो ब्राह्मण्स जो पूजा पाठ करते थे, उसके बाद क्षत्रियास जो सोल्जर्स थे लड़ाई लड़ते थे वॉरियर्स, देन वैश्यास जो बिजनेसमैन थे बिजनेस करते थे, एंड लास्ट में शूद्रास लोअर कास्ट जिनको अनटचेबल्स कहा जाता था। ऑक्यूपेशन, तो उस टाइम पीरियड में कोई भी पर्सन ऑक्यूपेशन चेंज नहीं कर सकता था। ब्राह्मण है तो उनके जो बच्चे हैं वो ब्राह्मण ही रहेंगे, क्षत्रियस हैं सोल्जर हैं तो उनके बच्चे सोल्जर ही रहेंगे, बिजनेसमैन जो हैं उनके बच्चे बिजनेसमैन ही रहेंगे। अगर वो सोल्जर बनना चाहते तो वो सोल्जर नहीं बन सकते, और अगर वो पूजा पाठ करना चाहते तो ब्राह्मण नहीं बन सकते। एंड सबसे ज्यादा
जो कंडीशन वर्स थी दैट वाज ऑफ शूद्रास, दे वर ट्रीटेड एज स्लेव्स, दासास, उनको दासास कहा जाता था, तो वो अपना ऑक्यूपेशन नहीं चेंज कर सकते थे, मैनुअल लेबर उनसे करवाई जाती थी, तो ब्राह्मण्स उनको अनटचेबल्स कहते थे, इवन उनको रिलीजियस वेदास टेक्स्ट जो हैं उनको भी हाथ नहीं लगाने दिया जाता था, इवन मंदिर में भी उनके, हम ये कह सकते हैं पब्लिक वेल्स, पब्लिक प्लेसेस भी अलग होते थे, इवन क्रीमेशन ग्राउंड भी अलग होते थे, अगर इंडिया की बात करें बेस्ड ऑन ऑक्यूपेशन। तो इसका मतलब है कि कुछ डिफरेंसेस जो हैं वो ऑक्यूपेशन के अकॉर्डिंग जो हैं वो आ जाते हैं, और पुराने टाइम पीरियड में तो लोग अपना ऑक्यूपेशन चेंज नहीं कर सकते थे, लेकिन आज के टाइम पीरियड में वी कैन चेंज आर प्रोफेशन, आज के टाइम पीरियड में वी आर फ्री टू चेंज आर प्रोफेशन अकॉर्डिंग टू फंडामेंटल राइट्स, अकॉर्डिंग टू फ्रीडम, राइट टू फ्रीडम, बट स्टिल वी कॉन्ट चेंज द माइंड ऑफ पीपल। आज भी हम इंडियन सोसाइटी के बहुत से ऐसे लोग हैं जिनका माइंड चेंज नहीं कर सकते, उनका ये मानना है कि आज भी हमारी कंट्री में कास्ट सिस्टम जो है वो प्रेवलेंट होना चाहिए, सम पीपल स्टिल ट्रीटेड शूद्रास एज लोअर कास्ट, कुछ लोग ऐसा करते हैं, बट यू नो इट इज ऑफेंडेबल, ऐसा नहीं होना चाहिए, अनटचेबिलिटी हैज बीन अबॉलिश्ड टोटली, बट स्टिल सम पीपल दे प्रैक्टिस, ठीक है, तो बेस्ड ऑन ऑक्यूपेशन कुछ डिफरेंसेस जो हैं वो ऑक्यूपेशन के ऊपर जो हैं डिसाइड होते हैं, लोग उनको डिफरेंट सोसाइटी से डिफरेंट मानते हैं, ठीक है, तो चाहे मॉडर्न सोसाइटीज, हमारी कंट्री में मॉडर्न सोसाइटीज आजकल जो मॉडर्न जनरेशन है वो उसको नहीं फॉलो करती है, लेकिन ट्रेडिशनल या विलेज एरियाज या बहुत सी कंट्री, अभी भी हमारी कंट्री में बहुत से ऐसे एरियाज हैं जहाँ पर ऐसा जो है वो सिस्टम अभी भी प्रैक्टिस किया जा रहा। देन नेक्स्ट इज बेस्ड ऑन सब कास्ट रिलीजन एंड कम्युनिटी। कई बार लोग क्या करते हैं, अपने रिलीजन के अंदर ही डिस्क्रिमिनेशन करते हैं, डिफरेंस करते हैं सब कास्ट, जैसे आप न्यूज़पेपर मैट्रिमोनियल अलायंस अगर देखोगे तो उसमें हिंदू रिलीजन में ही आगे कितनी कास्ट है, ये मैरिज के टाइम पर है, मैट्रिमोनियल जो है अलायंस या मैट्रिमोनियल इश्यूज या मैट्रिमोनियल कॉलम जब आप देखते हो ना तो उसमें आपको पता लगता है कि हर रिलीजन के अंदर कितनी कास्ट है और उनके अंदर भी सब कास्ट है, तो तब भी लोग सोशल डिफरेंस करते हैं। मैरिज के बेस के ऊपर अगर कोई पर्सन अपनी कास्ट से बाहर जाकर मैरिज करता है तो उसको आउट ऑफ कास्ट मैरिज कहा जाता है। रिलीजन की बात करें तो सिर्फ हिंदू ही नहीं बल्कि मुस्लिम जो कम्युनिटीज हैं वो भी अलग अलग हैं, शिया एंड सुन्नी हैं। क्रिश्चियन की बात करें तो क्रिश्चियन भी अलग अलग हैं, कैथोलिक्स एंड प्रोटेस्टेंट्स। कैथोलिक्स जो थे वो ट्रेडिशनल क्रिश्चियंस थे, प्रोटेस्टेंट का मतलब जो क्रिश्चियनिटी रिलीजन में रिफॉर्म्स चाहते थे। तो हर रिलीजन आगे अलग अलग पार्ट्स में बटा हुआ। इवन अगर आप ये देखो कि हिंदू कम्युनिटी अगर है तो उसके भी कितनी कास्ट हैं, कितनी सब कास्ट हैं, ये आप किसी भी न्यूज़पेपर में जब आप मैट्रिमोनियल कॉलम देखते हो तो उसमें देखो कि अलग अलग सब कास्ट और कास्ट के अकॉर्डिंग जो है लोगों के साथ अलग अलग सोसाइटी के डिफरेंसेस हैं। पर्सन जो है मैरिज के लिए सबसे पहले वो देखते हैं कि कास्ट कौन सी है, उसके बाद उनकी सब कास्ट कौन सी है, उसके बाद उनका गोत्र क्या है, ईच एंड एवरीथिंग इज रिक्वायर्ड फॉर दैट, ये भी डिफरेंसेस हैं, तो कितनी ज्यादा कॉम्प्लिकेशंस हैं सोसाइटी में, ठीक है। देन नेक्स्ट इज डिफरेंसेस बेस्ड ऑन इकोनॉमिक स्टेटस। डिफरेंसेस बेस्ड ऑन इकोनॉमिक स्टेटस, कई बार डिफरेंसेस जो हैं वो इकोनॉमिक स्टेटस के बेसिस के ऊपर भी होते हैं, रिच एंड पुअर। सपोज चाइल्डहुड फ्रेंड हैं, दो फ्रेंड्स हैं, ठीक है, उन दोनों फ्रेंड्स में से एक जो है उस वो जो है वो बहुत रिच था और वो फॉरेन जो है वो स्टडी करने के लिए चला गया होगा, दूसरा जो था वो बहुत पुअर होगा और वो फॉरेन स्टडी नहीं कर सकता, तो अल्टीमेटली उनके बीच में इतना गैप आ जाएगा कि मे बी आफ्टर 10 years या 15 years दे विल नॉट बी एबल टू कम्युनिकेट विद ईच अदर, क्योंकि उनका स्टेटस फर्क हो गया, अब डिफरेंस हो गए। नो डाउट वो चाइल्डहुड फ्रेंड थे, बेस्ट फ्रेंड्स थे, लेकिन अब उनके बीच में जो स्टेटस है, स्टेटस का मतलब होता है कि हाई और लो स्टेटस का जो है वो क्वेश्चन आ गया। अब हो सकता है वही जो पर्सन है 15 years के बाद 10 years के बाद जब वो वापस इंडिया आए तो वो एक ऑफिसर पोस्ट पे हो और जो दूसरा है वो उसी
आप इंडस्ट्री में या उसी ऑफिस में एज अ पियन हो, तो आप ये देखो अपने आप हायर और लोअर रैंक स्टेटस का रैंक आ गया। तो ऐसे में एक ऑफिसर कभी भी पियन के साथ वो रिलेशन मेंटेन नहीं कर पाएगा जो पहले उनके बीच में एज अ फ्रेंड था। तो ये भी डिफरेंसेस सोसाइटी में आ जाते हैं बेस्ड ऑन इकोनॉमिक स्टेटस। जब हम कोई भी स्ट्रीम ऑप्ट करते हैं तो ऑटोमेटिकली हमारा रैंक जो है वो अलग हो जाता है। सपोज अगर कोई मेडिकल लेता है तो उसका रैंक अलग हो गया, वो डॉक्टर है ना। सपोज अब कोई पर्सन है, ठीक है, वो कारपेंटर बन गया तो उसका रैंक अलग है। एक डॉक्टर और एक कारपेंटर बहुत ही रेयर होगा कि बेस्ट फ्रेंड होंगे, क्योंकि अब उनके बीच में स्टेटस आ गया है ना। तो ये भी कहीं ना कहीं सोसाइटी में जो ऑक्यूपेशन है, ये डिफरेंसेस, कुछ डिफरेंसेस बेस्ड ऑन बर्थ होते हैं जिनको हम रोक नहीं पाते, कुछ डिफरेंसेस हम खुद चॉइस करते हैं जिनके बेसिस के ऊपर अगर हमें लगता है कि हम सोसाइटी में डिफरेंट है तो हम उसको छोड़ देते हैं, रिलीजन चेंज कर लेते हैं और सोसाइटी उसको डिफरेंट मानती। कुछ चॉइस ऑन ऑक्यूपेशन है। ऑक्यूपेशन का मतलब होता है पुराने टाइम में तो कास्ट सिस्टम था, आज के टाइम पीरियड में चाहे हमें फ्रीडम है बट स्टिल मैनी पीपल दे फॉलो दीज कास्ट सिस्टम, रिजिड कास्ट सिस्टम, हायरार्की। देन डिफरेंसेस बेस्ड ऑन सब कास्ट रिलीजन कम्युनिटीज। हमारी कंट्री में तो कास्ट रिलीजन के अंदर भी सब कास्ट हैं, उन सब कास्ट के अंदर भी डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज। तो इसलिए आगे से आगे जो है कॉम्प्लिकेशंस और बढ़ती जा रही हैं, क्योंकि हमारी कंट्री जो है यूनाइटेड लेवल के ऊपर जो है वो प्रॉपरली, हम ये नहीं कह सकते कि पूरी कंट्री एक रिलीजन है या एक कम्युनिटी है या एक कास्ट ग्रुप है। दे आर पीपल, दे आर डिवाइडेड अकॉर्डिंग टू डिफरेंट डिफरेंट रिलीजन्स, कास्ट एंड सब कास्ट ग्रुप। देन इकोनॉमिक स्टेटस, हमारी कंट्री में स्टेटस का भी बहुत बड़ा क्वेश्चन, रिच एंड पुअर के बीच में गैप बहुत हाई है। तो दीज आर द रीजंस, ओरिजिन्स, फॉर्म्स ऑफ सोशल डिफरेंसेस इन एनी कंट्री, किसी भी कंट्री में हो सकते हैं। अगर इंडिया के एग्जाम्पल है तो इंडिया के एग्जाम्पल दे सकते हैं, ठीक है। अब डिफरेंसेस की बात करें तो कुछ डिफरेंसेस सॉल्व हो जाते हैं, कुछ डिफरेंसेस सॉल्व नहीं होते। मैं सिंपल सा एग्जाम्पल देती हूँ, आपकी फैमिली की बातें करूँ। आपकी फैमिली में, ठीक है, आए दिन कई बार क्या होता है कि आप कुछ भी डिस्कशन कर रहे हो, आप कोई एक इशू है, सपोज दो ब्रदर्स के बीच में है, दो सिस्टर्स के बीच में है, या फादर और सन के बीच में है, या डॉटर और मदर के बीच में डिस्प्यूट्स हैं, ठीक है। कई बार क्या होता है आप लड़ाई करते हो और अगले दिन मान जाते हो और सब कुछ नॉर्मल हो जाता है, ठीक है। लेकिन कई बार क्या होता है कुछ डिफरेंसेस आपकी फैमिलीज में ऐसे होते हैं, लाइक ज्वाइंट फैमिलीज की बात करूँ तो ज्वाइंट फैमिलीज में कुछ प्रॉब्लम्स ऐसी आती हैं जिसके बाद प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि कई बार फैमिलीज जो हैं वो सेपरेट हो जाती है ना। तो ये तो मैं जैसे आपको एक फैमिली की बात बता रही हूँ। कंट्रीज की बात करें तो कंट्रीज के बीच में भी प्रॉब्लम्स आती हैं, कंट्रीज में भी बहुत से ऐसे डिफरेंसेस होते हैं। कुछ डिफरेंसेस को सॉल्व कर लिया जाता है लेकिन कई बार कुछ डिफरेंसेस ऐसे होते हैं जिनको सॉल्व नहीं किया जा सकता, और ये डिफरेंसेस इतने ज़्यादा बढ़ जाते हैं कि या तो कंट्री में रॉयट्स होते हैं, या कंट्री में सिविल वॉर होती है, या कंट्री में अलग अलग जो है पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है, जिसमें कि कभी भी वो कंट्री फिट टुगेदर, द पीपल दे कांट लिव टुगेदर, ठीक है। इन्हीं डिफरेंसेस के बेसिस के ऊपर हम कह सकते हैं कि डिफरेंसेस जो है दीज आर ऑफ टू टाइप्स, ओवरलैपिंग डिफरेंसेस एंड क्रॉस कटिंग डिफरेंसेस। क्रॉस कटिंग differences. What is the difference between overlapping and cross-cutting differences? Overlapping and cross-cutting difference में सबसे पहला difference मैंने आपको जैसे example बताया है कि अगर तो आपके differences solve हो जाते हैं तो it means वो क्या है cross-cut. Cross-cut का मतलब क्या होता है, family में आए दिन आपके बीच में mother और father के बीच में है, या father और son के बीच में है, या daughter और mother के बीच में है, so many issues. लेकिन क्रॉस कट का मतलब होता है कि अगले दिन वो भूल गए, नेक्स्ट डे फिर कोई इशू बना फिर वो भूल गए। क्रॉस कट का मतलब क्या होता है, डिफरेंसेस होते हैं खत्म हो जाते हैं, होते हैं खत्म हो जाते हैं एंड इजी टू सॉल्व और सॉल्व हो जाते हैं। ओवरलैपिंग का मतलब क्या होता है, ओवरलैप, ओवरलैप का मतलब क्या होता है, जब किसी इशू को सॉल्व करना बहुत मुश्किल होता है और वो लड़ाई झगड़ा इतना बढ़ जाता है कि या तो फैमिली डिवाइड हो जाती है या कंट्री डिवाइड हो जाती है, या रॉयट्स होते हैं या फिर कंट्री जो है वो आपस में अलग अलग कंट्रीज आपस में वॉर
जो है वो करती है, ओवरलैपिंग डिफरेंसेस, जब लड़ाई झगड़ा बहुत बढ़ जाता है, इसको ऐसे इजी वे में याद हो, ठीक है। अब सबसे पहले क्रॉस कटिंग डिफरेंसेस, ये वो डिफरेंसेस हैं, दीज आर द डिफरेंसेस इन विच वन सोशल डिफरेंस क्रॉस कट अनदर, वन सोशल डिफरेंस क्रॉस कट अनदर, यानी कि इसमें एक डिफरेंस दूसरे डिफरेंस को क्रॉस कट कर देता है। क्रॉस कट का मतलब खत्म हो गया, आए दिन नए नए इश्यूज आते हैं, इश्यूज खत्म हो जाते हैं, फिर नए इश्यूज आते हैं, फिर खत्म हो जाते हैं, लोग फिर मिलजुल कर रहते हैं। कई बार आपने देखा होगा ना कि कोई फैमिली की बात करें तो उसमें आप देखते होंगे कि उस फैमिली के लोग रोज लड़ाई झगड़ा करते हैं, लेकिन अगले ही दिन वो किसी फंक्शन में फिर सारे इकट्ठे होते हैं, है ना। ऐसा एग्जाम्पल क्या है? क्रॉस कटिंग। क्रॉस कटिंग का मतलब क्या होता है कि उनके बीच में लड़ाई झगड़ा हुआ और सॉर्ट आउट हो गया मैटर, और इस तरह से वो सारे फिर से इकट्ठे हैं और डिफरेंसेस खत्म हो गए। वन सोशल डिफरेंस क्रॉस कट अनदर। कंट्री की एग्जाम्पल बताएं तो कंट्री में भी क्या होता है, अलग अलग इश्यूज होते हैं, लेकिन उस कंट्री में प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर लिया जाता है और लोग जो है यूनाइटेड रहते हैं। लेकिन ओवरलैपिंग डिफरेंसेस क्या होते हैं? ओवरलैपिंग डिफरेंसेस का मतलब है वन सोशल डिफरेंस ओवरलैप अदर, वन सोशल डिफरेंस ओवरलैप अदर। इसका मतलब है इसमें प्रॉब्लम जुड़ती जाती है, वन प्लस वन प्लस वन प्लस वन प्लस वन, प्रॉब्लम जुड़ती जा रही, ओवरलैप होती जा रही। पहले एक इशू, फिर बड़ा और बड़ा, उसमें और जुड़ गया, एक और इशू जुड़ गया, और इस तरह से डिफरेंसेस जो हैं वो बढ़ते जाते हैं, जिनको कहा जाता है ओवरलैपिंग डिफरेंसेस। क्लियर? ठीक है। क्रॉस कट का मतलब क्रॉस कट हो गए, सॉल्व हो गए। ओवरलैपिंग का मतलब लगातार इश्यू जुड़ते गए और प्रॉब्लम्स बढ़ती गई। ठीक है, सबसे पहले मीनिंग क्लियर होना चाहिए। ठीक है, ये है इनका मीनिंग, ओवरलैपिंग एंड क्रॉस कटिंग। अब नेक्स्ट डिफरेंस में आप बताओगे, दीज डिफरेंसेस, दीज टाइप ऑफ डिफरेंसेस कैन इंटीग्रेट द कंट्री। ये जो है ये डिफरेंसेस कंट्री को जोड़कर रखते हैं, इंटीग्रेट। क्रॉस कट का मतलब है इशू सॉल्व हो गए, लेकिन जो ओवरलैपिंग डिफरेंसेस होते हैं ये क्या करते हैं, कंट्री को डिसइंटीग्रेट। दीज इश्यूज और डिफरेंसेस डिसइंटीग्रेट। डिसइंटीग्रेट का मतलब क्या होता है, कंट्री को डिवाइड कर देते हैं। ठीक है, क्रॉस कटिंग डिफरेंसेस जो हैं वो डेमोक्रेसी को स्ट्रॉन्ग करते हैं, स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन ऑफ डेमोक्रेसी। ओवरलैपिंग डिफरेंसेस क्या करते हैं, कंट्री की डेमोक्रेटिक फाउंडेशन को वीक कर देते हैं, वीकर द फाउंडेशन ऑफ डेमोक्रेसी। थर्ड डिफरेंस बताओगे, दैट क्रॉस कटिंग डिफरेंसेस, ठीक है, दैट मेक्स द फाउंडेशन ऑफ डेमोक्रेसी स्ट्रॉन्गर। व्हाट ओवरलैपिंग डिफरेंसेस जो हैं, दैट मेक्स द फाउंडेशन ऑफ डेमोक्रेसी वीकर। ठीक है, उसके बाद सॉल्व प्रॉब्लम, सॉल्व की बात करें, अकोमोडेट की बात करें, तो क्रॉस कटिंग डिफरेंसेस आर इजी टू सॉल्व, इजी टू सॉल्व मींस अकोमोडेट, बट ओवरलैपिंग डिफरेंसेस नॉट इजी, इनको सॉल्व या अकोमोडेट नहीं किया जा सकता। क्रॉस कटिंग डिफरेंसेस जो हैं, इनमें आप बताओगे कि पॉसिबिलिटी ऑफ क्लैशेस एंड रॉयट इज लेस, लेस रॉयट। लेकिन ओवरलैपिंग डिफरेंसेस जिस सोसाइटी में होते हैं वहां पे क्या क्या प्रॉब्लम्स देखी गई हैं, सिविल वॉर, कम्युनल रॉयट्स, मिलिटेंट एक्टिविटीज, और फाइनल क्या होता है, डिवीजन ऑफ कंट्री इंटू टू पार्ट्स। कंट्री जो है वो अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है। तो दिस इज ड्यू टू डिफरेंसेस।
differences are of two types, cross cutting and overlapping. Cross cutting differences, easy to solve, accommodate, and less possibility of roids. What in overlapping differences, not easy to accommodate. That's why the gap between the issues or gap between the ideologies increase. Due to this, it leads to civil war or communal riots or militant activities, attack, bomb blast hote hain, ya fir division of country. Country jo hai wo alag alag parts mein divide ho jati hai, jiske basis ke upar log jo hain wo fir suffer karte hain, logon ko problems aati hain. फिर आपने आपके बुक के अकॉर्डिंग एक एग्जांपल देना है, ताकि उस एग्जांपल से आप इन डिफरेंसेस को प्रॉपरली जो है वो जस्टिफाई कर सको. ओवरलैपिंग एंड क्रॉस कटिंग डिफरेंसेस. क्रॉस कटिंग में हमने एक कंट्री की जो है एग्जांपल बतानी है, दैट इज नीदरलैंड. फॉर एग्जांपल नीदरलैंड एक ऐसी कंट्री है जिसमें क्रिश्चियंस जो हैं वो रहते हैं, लेकिन ये जो क्रिश्चियंस हैं वो टू पार्ट्स में डिफरेंसेस हैं. क्रिश्चियंस जो हैं वो आगे टू पार्ट्स में डिफरेंट हैं. एक हैं कैथोलिक और दूसरे हैं प्रोटेस्टेंट्स. कैथोलिक्स एंड प्रोटेस्टेंट्स. देखा जाए तो इस कंट्री में कैथोलिक्स भी रिच और पुअर हैं. कुछ कैथोलिक्स रिच हैं और कुछ कैथोलिक्स जो हैं वो पुअर हैं. दूसरी तरफ प्रोटेस्टेंट्स में से भी कुछ रिच हैं और कुछ पुअर, ठीक है. तो इनके बीच में, कैथोलिक्स और प्रोटेस्टेंट्स के बीच में काफी डिफरेंसेस हुए. अब दोनों ही कम्युनिटीज, कोई ऐसा नहीं है कि कोई रिच है या कोई पुअर है, तो दोनों ही कम्युनिटीज के बीच में काफी क्रॉस कटिंग डिफरेंसेस हुए, ठीक है, और प्रॉब्लम्स भी आई. कैथोलिक्स एंड प्रोटेस्टेंट्स जो क्रिश्चियंस थे उनके बीच में आइडियोलॉजीज या क्रिश्चियन थ्योरीज को लेकर काफ़ी प्रॉब्लम्स हैं, रिफॉर्म्स को लेकर काफ़ी प्रॉब्लम्स हैं. तो इनके डिफरेंसेस जो हैं वो बहुत रेज हुए, लेकिन उन डिफरेंसेस को क्रॉस कट कर लिया गया, क्योंकि दोनों ही कम्युनिटीज़, कैथोलिक्स एंड प्रोटेस्टेंट्स जो हैं, इनमें से दोनों ही कम्युनिटीज़ में से कोई भी मेजॉरिटी नहीं. मेजॉरिटी का मतलब क्या है, जैसे आपने श्रीलंका में पढ़ा था ना, सिन्हाला मेजॉरिटी थी, और जिसके कारण उन्होंने क्या किया, सिन्हाला सुप्रीमेसी जो है अडॉप्ट की. लेकिन नीदरलैंड में कैथोलिक्स एंड प्रोटेस्टेंट्स में से कोई भी क्रिश्चियन कम्युनिटी ऐसी नहीं थी जो मेजॉरिटी बन सके. एंड इस तरह से इस कंट्री में क्रॉस कटिंग डिफरेंसेस के कारण डिफरेंसेस को रिमूव कर दिया गया, एंड नाउ द पीपल दे आर लिविंग एंड कंट्री इज नॉट डिवाइडेड. कंट्री डिवाइड नहीं हुई ऑन द बेसिस ऑफ कैथोलिक्स एंड प्रोटेस्टेंट्स. क्लियर? इसका मतलब है इस कंट्री में डिफरेंसेस को क्रॉस कट कर लिया गया और कोई भी एक कंट्री मेजॉरिटी नहीं बनी. दोनों ही, चाहे कैथोलिक्स हैं चाहे प्रोटेस्टेंट्स हैं, दोनों ही जो हैं उनमें रिच और पुअर हैं, और इसीलिए ये डिफरेंसेस जो हैं वो आगे सुप्रीमेसी या श्रीलंका की तरह सुप्रीमेसी जो है वो अचीव नहीं होती, और दोनों ही कम्युनिटीज जो हैं वो नीदरलैंड में मिलकर रहे. क्लियर? अब हम बात करते हैं ओवरलैपिंग डिफरेंसेस. ओवरलैपिंग डिफरेंसेस के तो बहुत से एग्जाम्पल्स हैं, नॉट इन इंडिया वॉट इन वर्ल्ड ऑल्सो. नंबर वन, सबसे पहले आप यूएसए का एग्जाम्पल दे दो जो आपने इसी बुक में ही पढ़ा. यूएसए में आपने अभी पढ़ा है डिफरेंसेज बिटवीन ब्लैक एंड वाइट. डिफरेंसेज बिटवीन ब्लैक एंड वाइट. अब यूएस में डिफरेंसेज जो है ओवरलैप होते गए. ओवरलैप का मतलब होता है कि एक के बाद दूसरा डिफरेंस जुड़ता गया. ब्लैक पीपल जो थे एक तो वैसे ही रेशियल डिस्क्रिमिनेशन के कारण अलग थे, ऊपर से दे वर वेरी पुअर, दे वर नॉट गिवन एजुकेशन फैसिलिटी, एजुकेशन नहीं थी उनके पास. और इशू क्या जुड़ा, एम्प्लॉयमेंट फैसिलिटीज नहीं थी, एंड ऊपर से गवर्नमेंट सपोर्ट नहीं था. बिकॉज गवर्नमेंट वॉज ऑफ वाइट, सो दैट वॉज गवर्नमेंट सपोर्ट नहीं था, नो गवर्नमेंट सपोर्ट. एंड दिस लेड टू, इसके कारण यूएसए में क्या हुआ, ब्लैक पावर मूवमेंट या फिर सिविल राइट मूवमेंट जो मैंने करवाया था आपको, सिविल राइट मूवमेंट, जिसके कारण मैनी पीपल, ब्लैक पावर मूवमेंट के अंडर भी मैनी पीपल दे वर किल्ड, और बोथ द कम्युनिटीज, ब्लैक दे अटैक्ड ऑन व्हाइट्स एंड व्हाइट्स दे अटैक्ड ऑन ब्लैक.
मैनी पीपल सफर्ड अ लॉट. तो ये है ओवरलैपिंग का एग्जाम्पल, जिसमें प्रॉब्लम्स और बढ़ती गई और अल्टीमेटली जो ब्लैक पीपल थे दे वर अटैक बाय द व्हाइट कम्युनिटीज, इवन व्हाइट कम्युनिटीज, मैनी पीपल दे किल्ड एंड दे सफर्ड, सफर करना पड़ा उनको, लॉस दे लाइफ योर फैमिलीज मेंबर्स. ठीक है, क्यों? क्योंकि एक के बाद दूसरा इशू जुड़ता गया. दे वर फेसिंग रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, दे वर पुअर, दे वर नॉट गिवन एजुकेशन फैसिलिटीज, दे वर नॉट गिवन एम्प्लॉयमेंट फैसिलिटीज, दे वर नॉट प्रोवाइडेड वाइट सपोर्ट. सो दिस वॉज अ मेन प्रॉब्लम ऑफ ओवरलैपिंग डिफरेंसेज इन यूएसए. क्लियर? नेक्स्ट एग्जाम्पल आप इंडिया का दे सकते हो, इंडिया में भी ओवरलैपिंग के एग्जाम्पल हैं. लाइक दलित वर्सेस हायर कास्ट. ठीक है, जनरेशन आफ्टर जनरेशन दलित दे वर टेन टू पुअर. सेम वही यूएसए की प्रॉब्लम है, दे वर पुअर एंड एजुकेशनल फैसिलिटीज वर नॉट प्रोवाइडेड, एम्प्लॉयमेंट फैसिलिटी वॉज नॉट प्रोवाइडेड टू देम, एंड हायर कास्ट सपोर्ट नहीं था. दे वर ट्रीटेड लाइक स्लेव्स फॉर मैनी ईयर्स एंड अनटचेबिलिटी दे प्रैक्टिस, अनटचेबिलिटी प्रैक्टिस करते थे हायर कास्ट इनके लिए. एंड फॉर मैनी ईयर्स दीज पीपल दे सफर्ड अ लॉट, दे वर एक्सप्लॉयटेड बाय दिस हायर कास्ट. एंड जिसके कारण हम ये कह सकते हैं कि इनके बीच में एग्रेशन और इनके बीच की जो गैप था वो और बढ़ता गया. इवन टूडे मैनी पीपल फ्रॉम हायर कास्ट दे आर नॉट ट्रीटिंग सम ऑफ द कम्युनिटीज इक्वलेंट टू देम. क्लियर? सो अभी भी हम ये कह सकते हैं कि हमारी कंट्री में कुछ ऐसे इश्यूज हैं जिन इश्यूज के कारण इनके बीच की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व नहीं हो पाई. स्टिल प्रॉब्लम नॉट सॉल्व बिकॉज मैनी हायर कास्ट पीपल दे ट्रीटेड सम कम्युनिटीज एज अनटचेबल. नो डाउट गवर्नमेंट ने प्रैक्टिस जो है अबॉलिश कर दिया है, बट स्टिल मैनी पीपल इन द विलेज एरियाज, ठीक है, दे स्टिल प्रैक्टिस दिस अनटचेबिलिटी. सिटीज में तो नहीं करते, सिटीज में तो सारे एजुकेटेड हैं, लेकिन मेनली ये विलेज एरियाज में अभी भी कुछ लोग ऐसा करते हैं. ठीक है, जिनके कारण इन लोगों को सफर करना पड़ता है, प्रॉब्लम आती है. डॉक्टर बी आर अम्बेडकर की आपने स्टोरी सुनी होगी, ही हिमसेल्फ बिलोंग टू महार कास्ट. उन्होंने बताया कि कैसे जब वो स्कूल में पढ़ते थे तो उनको सबसे पीछे बिठाया जाता था और किस तरह से स्कूल में क्लैनलीनेस का काम करवाया जाता था. एक बार जब वो अपने ब्रदर के साथ जो है वो अपने फादर से मिलने गए, देन बुलेट कार्ड्स वर नॉट प्रोवाइडेड टू देम, क्योंकि उस टाइम पर मैं सबसे पहले कास्ट पूछ रही थी कि आपकी कास्ट कौन सी. एट दैट टाइम दिस वॉज अ मेन इशू इन द कंट्री. क्लियर? इसके अलावा ओवरलैपिंग में आप एक और एग्जाम्पल दे सकते हो, एक और कंट्री, नदरन आयरलैंड. नदरन आयरलैंड, इसको हम सारा डिटेल में पढ़ेंगे. इस कंट्री की जो कंडीशन है, पॉलिटिकल कंडीशन, आगे हम एक क्वेश्चन इसको पूरा डिटेल में पढ़ेंगे अबाउट द पॉलिटिकल कंडीशन ऑफ दिस कंट्री, ओवरलैपिंग डिफरेंसेस थी. लेकिन इसमें सिर्फ अभी आप ये देखो कि नॉर्दर्न आयरलैंड वॉज डिवाइडेड इंटू टू पार्ट्स, कैथोलिक्स एंड प्रोटेस्टेंट्स, कैथोलिक्स एंड प्रोटेस्टेंट्स. लेकिन नीदरलैंड की तरह यहाँ पे प्रॉब्लम कुछ और थी. कैथोलिक्स जो थे दे वर पुअर, एंड प्रोटेस्टेंट्स जो थे, प्रोटेस्टेंट्स दे वर रिच. और हमेशा जिस सोसाइटी में जो लोग रिच होते हैं, ठीक है, वो उनकी मेजॉरिटी ज्यादा होती है. और ऑटोमेटिकली यहाँ पे जो रिच थे प्रोटेस्टेंट्स, इनकी मेजॉरिटी ज्यादा थी, और कैथोलिक्स दे वर पुअर. दे वर डिस्क्रिमिनेटेड बाय प्रोटेस्टेंट्स, डिस्क्रिमिनेटेड गवर्नमेंट वॉज ऑफ प्रोटेस्टेंट. जो कंट्री की गवर्नमेंट थी वो भी प्रोटेस्टेंट्स की थी. सो कैथोलिक्स पीपल, कैथोलिक का मतलब होता है कि जो ओल्ड इंस्टीट्यूशंस को मानते थे. नंबर ऑफ पॉपुलेशन इनका ज्यादा था, इनका कम था. दे वर पुअर एंड दैट्स व्हाई दे वर डोमिनेटेड बाय द प्रोटेस्टेंट्स. और इसी तरह से कंट्री के बीच में डिवीजन, कंट्री के बीच में कैथोलिक्स और प्रोटेस्टेंट्स के बीच में इतने राइट्स हुए,
और सिविल वॉर, सिविल वॉर का मतलब क्या होता है, जब कंट्री में अलग अलग ग्रुप्स के बीच में वॉर होती है, और ये प्रॉब्लम आगे जाकर पॉलिटिकल लेवल के ऊपर पॉलिटिकल पार्टीज बनी। कुछ पॉलिटिकल पार्टीज कैथोलिक्स को सपोर्ट करती थी, कुछ पॉलिटिकल पार्टीज प्रोटेस्टेंट्स को सपोर्ट करती थी। व्हाट स्टिल द प्रॉब्लम वाज नॉट सॉल्व एंड ड्यू टू दिस मेनी पीपल फ्रॉम बोथ द कम्युनिटीज हैव सफर्ड अ लॉट। ओवरलैपिंग का मतलब है कि इनके बीच के डिफरेंसेस को रिमूव नहीं किया गया, और डे बाय डे कंडीशन गोज वर्स्ट। तो ये है एग्जांपल ऑफ ओवरलैपिंग। क्लियर? टाइम इज ओवर नाउ एंड टुमारो आई विल डिस्कस विद यू सेम चैप्टर।